तो ये है हमारी दवाई 39 रियाल 65 हलाले की इजी पैन। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू अनदर व्लॉग। क्या हाल चाल है आप लोगों का? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज है मंडे, खैर संडे हो या मंडे हो, हम तो जुमेरात वाले दिन से बीमार हैं। आज 9 मई हो गई है, तकरीबन 5 मई से हम लोग बीमार हैं यार। 4 दिन हो गए हैं, मतलब हम बीमारी की हालत में घूम रहे हैं। क्या जिंदगी गुजरी है। लेकिन जो भी, अल्हम्दुलिल्लाह लगता है काफी गुनाह इस बार झड़ने वाले हैं हमारे। दरअसल इस साल मैं उम्रा नहीं कर सका ना, तो इस वजह से वहां से सवाब नहीं कमा सके, तो यहाँ से चलो थोड़े गुनाह कम हो जाएंगे, फिर जाते हैं उम्रे के लिए। बाकी हम लोग रेडी शेडी हो गए हैं, चलते हैं ऑफिस, फिर देखते हैं क्या सीन है। गले की हालत पहले से कुछ अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है, क्योंकि मैंने शहद वगैरह चाटा है कुछ। ओहो, तो बात यहाँ तक पहुँच गई और हमें पता तक नहीं चला है। सब कुछ छुप छुप के हो रहा है। तो ठीक है Later. यार। वैसे जब आपकी तबीयत खराब होती है ना टाइम जल्दी गुजरता है, ना कुछ करने का दिल करता है, ना किसी के पास बैठने का दिल करता है, ना किसी से बात करने का दिल करता है। मतलब इस हालत में सिर्फ जरूरत होती है आराम की। लेकिन नहीं, हम तो काम भी करेंगे, कस्टमर से बात भी करेंगे, हर वो काम करेंगे जो नहीं करना चाहिए। क्या करें, मजबूरी है यार। यकीन करो टाइम नहीं गुजर रहा, और सर में इतनी दर्द है, तबीयत इतनी खराब है कि समझ नहीं लग रही क्या करें। काम भी बड़ी मुश्किल से ही हो रहा है यार। अभी 11:09 हुए हैं। ऐसे लग रहा है घंटों से मैं ऑफिस में बैठा हूँ, नहीं तो ऐसे चुटकियों में टाइम गुजर जाता है। पता नहीं क्या करूं यार, कुछ समझ नहीं आ रही। अभी 2-2.5 घंटे और बैठना है यार। अल्लाह खैर करे, ये भी एक आजमाइश है। अल्लाह मालिक है, देखते हैं क्या होता। हाँ जी, तो हमारे दोस्तों सीन ये है, अल्लाह आप लोगों का भला करे, कि अभी 1:30 बज गया, पूरा 1:30 हो रहे हैं और हालत फुल खराब हो चुकी है। सुबह से नाश्ता करके पैनाडोल खा के निकले हुए हम लोग काम से। तो फार्मेसी से जाके कुछ नई दवाइयाँ लेते हैं, कुछ नया ट्राई करते हैं, इलाज हो जाए ताकि अपना, फिर देखते हैं क्या करना है। चलो, तो सीन ये है कि हमारे एरिया वाली जो सदलिया है, जो फार्मेसी है, वो बंद है। अब कहीं और जाना पड़ेगा। तो हम लोग दूसरी फार्मेसी के पास आ चुके हैं, सदलिया नहास है, पता नहीं सत्यानाश है, जो भी है। तो किसी समझदार बंदे ने या बंदी ने कहा था कि सदलिया में जाके खांस के दिखाना उनको, तो दवाई दे देंगे कोई अच्छी सी। लेकिन एट अ टाइम आपको खांसी आएगी या नहीं आएगी ये तो कुछ कह नहीं सकते। तो अंदर जाके देखते। देखो बालों का बुरा हाल हुआ पड़ा है, अंदर जाके देखते हैं और कोई अच्छी सी दवाई लेके आते हैं। लोग शॉपिंग करते हुए बोलते कोई अच्छे से कपड़े लेके आते हैं, लेकिन हम बीमार हैं, हम दवाई लेते हुए भी बोलेंगे कोई अच्छी सी दवाई लेके आते हैं। चलो, बाकी सब कुछ छोड़ो, इधर के एसी बड़े कमाल के। डॉक्टर साहब किधर गए? तो दवाई शवाई लेके हम लोग निकल आए हैं, और इतनी महंगी दवाई यार, 40 रियाल की दवाई। तो ये है हमारी दवाई 39 रियाल 65 हलाले की इजी पैन। तो ये कोई जड़ी बूटियां हैं। अब पता नहीं क्या है इसमें, क्या है इसमें। अल्कोहल फ्री है, शुगर फ्री है, तो ये दवाई क्यों नहीं फ्री भाई? इतनी महंगी क्यों है? तो ये आपने 7.5 मिली लेनी है दिन में 3 बार, फिर आपकी खांसियां चली जाएंगी। तो मैं एक दवाई तो मिल गई, लेकिन दूसरी दवाई नहीं मिली, और 50 रियाल में से सिर्फ 10 रियाल 10.5 रियाल बचे हैं यार। ये ज्यादती नहीं है? मतलब इतना खांसने से तो पैसा आ नहीं रहा मुझे। काश ऐसे होता कि मैं करता तो 40 रियाल आ जाते। नहीं आए, 2 बार खांसा। खैर क्या कर सकते हैं, जान है तो जहान है। ये जेब में पैसा रख के मुझे सुकून नहीं है अगर मेरी तबीयत सही नहीं है। तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे दवाई लें और हम ठीक हो जाएं।
मामा को भी पिलाऊंगा और पूरी फैमिली को पिलाऊंगा। जिसको खांसी होगी भाई 40 रियाल पूरे करने हैं। 4 बंदों ने भी पी ली तो 10-10 रियाल में काम हो जाएगा। चलो तो अब हम लोग जाते हैं घर जाके कुछ ठूसते हैं, मतलब खाते हैं और फिर हम लोग दवाई पियेंगे। कोई टेंशन ही नहीं लेनी भाई, दवाई पियेंगे हम लोग, दबा के पियेंगे दवाई, पैसा खर्चा। तो फिलहाल यही सी ना, अभी थोड़ी सी एनर्जी आई थी तो मैं बोल रहा हूँ अब ये दवाई पी के तो ऐसी एनर्जी आने वाली है, मुझे पता है। पता नहीं है वैसे, देखते हैं क्या होता है। चलो, और दूसरी दवाई थी पापा की जो नहीं मिली। अब क्या मुंह दिखाएंगे? ये क्यों है यार? यही मुंह दिखाएंगे, फिर क्या कर सकते हैं। लेट बहुत हो रहे हैं, चलते हैं। नहीं तो रात को जब ड्यूटी से निकलेंगे तब लेंगे पापा के लिए दवाई। चलो। हाँ जी, तो हमारे प्यारे दोस्तों, आप लोग देख रहे होंगे कि हमारे चेहरे पे कितना नूर आ गया। हाय हाय हाय। एक तो बंदा नहाया हो, ऊपर से ब्लैक कलर के कपड़े पहने उसने, नूर खुद ब खुद आ जाता है। और लोग बोलते हैं ना कि नहाने से मैल निकल जाती है, मैं कहता हूँ बीमारी भी निकल जाती है, खांसी भी निकल जाती है, सब निकल जाता है। तो क्या नाचो मैं? तो इसलिए अगर आप भी बीमार हो तो नहाओ जाके यार, आधी बीमारी चली जाएगी। बेशक वक्ती दौर के लिए चली जाए, लेकिन चली जाएगी। तो सीन ये है कि अभी 3:11 हो रहे हैं और मैं इस वजह से सोया नहीं हूँ और खुश हूँ क्योंकि मेरी सिस्टर आने वाली है, साथ में बैठ के खाना खाएंगे। जो सिस्टर रियाज जाने वाली थी वो नहीं गई, कोई वजह बन गई, जो भी वजह बनी, जो होता है अच्छे के लिए होता है, वो नहीं गई। तो उससे मैं नहीं मिल सका था 2-4 दिन से अच्छे तरह से। तो आज इंशाल्लाह साथ में बैठ के खाना खाएंगे, उसके बाद हम अपनी महंगे वाली दवाई पियेंगे। यकीन नहीं हो रहा, मुझे भी पहली बार है ना। चुप रहे। अरे पता है जब मैं दवाई लेके आया, पापा ने क्या बोला? इतनी महंगी दवाई, इतने में कितनी पेप्सी आ जाती तुम्हें पता है? पहली बार पापा ने पेप्सी का नाम लिया, लेकिन अच्छा लगा मुझे। कोई बात नहीं, ठीक हो जाए तो पेप्सी भी ले आएंगे, नहीं तो पापा पेप्सी से मना करते रहते हैं। तो 40 रियाल की दवाई हमारे पूरे खानदान में किसी ने नहीं खरीदी होगी। इतना महंगा सिरप, वो भी गलेगा। मैंने बोला अब ले लिए, बस ले लिए तो ले लिए, अब पियेंगे, कोई बात नहीं। लेकिन इस सिरप का ये सीन है कि 3 महीने के अंदर अंदर खत्म करना है आपको। वैसे 100 मिली का सिरप है, सब थोड़ा थोड़ा पियेंगे, खत्म हो जाएगा, गला भी ठीक हो जाएगा। तो आवाजें आ रही हैं, मुझे लगता है बाहर वो लोग आ चुके हैं। तो मैं जाता हूँ, उनसे मिलता हूँ, उनके साथ खाना छाना खाता हूँ और फिर देखते हैं क्या सीन है। चलो। तो यहाँ पे हमने डिसाइड किया तो क्यों ना अपनी महंगी वाली दवाई पी जाए, लेकिन दवाई मेरी थोड़ी सी गिर गई है, बड़ा अफसोस हुआ। लेकिन कोई बात नहीं, चलो 7.5 मिली हम लोगों ने पूरी भर ली। हाँ भर ली, ठीक है। और दवाई पीने के बाद कुछ ऐसी हालत थी मेरी। हाँ जी, तो हमारे प्यारे दोस्तों, सीन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने खाना भी खा लिया और सिरप तो आपके सामने यार 1 से 2 मिली गिर गया यार, अफसोस हुआ मुझे। खैर मैंने अपना 7.5 मिली पी लिया और नमाज भी पढ़ लिया अल्हम्दुलिल्लाह। तो टाइम ज़्यादा हो रहा है, 2 पेनाडोल की गोलियां पकड़ते हैं, मतलब खाते हैं और निकलते हैं। चलो। हाँ जी, तो हमारे प्यारे दोस्तों क्या सीन है, मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ क्या सीन है। मेरा तो ये सीन है कि अभी 8:30 बज चुके हैं। जब से मैं ऑफिस आया था, मेरे ख्याल से मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिला वीडियो बनाने का। पीछे आप लोग काम शाम देख सकते हैं। और दवाई ने असर किया है यार, थोड़ी सी गले में खराश है, वो इंशाल्लाह कल तक खत्म हो जाएगी। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह काफी तबीयत बेटर है, कोई आता नहीं रहा, कोई नहीं आ रहा। तो आज थोड़ी चहल पहल थी दुकान पे, मतलब काम शाम था, लोगों को सामान कार्गो करवाना था और तकरीबन 25-30 कस्टमर रिसीव करने वाले भी थे और 15 से 20 ये, तो 40-50 कुल मिला के कस्टमर्स होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह
काम सारा हो गया डन। बाकी कुछ है पेंडिंग, वो सुबह के इंशाल्लाह करेंगे हम लोग। और अभी बस ईमेल करने लगा हूं मैं और रिपोर्ट भेज दूंगा। और मैं क्या बोल रहा था, और बस यार अभी काम शाम खत्म करके ऑफिस बंद करके निकलते हैं यार। ज्यादा काम सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, आराम करना चाहिए इंसान को, और बीमारी की हालत में तो ज्यादा आराम करना चाहिए। तो साथ ही साथ आज का व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं यार। आप लोगों को ज्यादा बोर ना कर दूं मैं, वैसे 2-3 दिन से कर रहा था, उसके लिए सॉरी। काफी बीमार था यार मैं, बीमार भी तो होता ही है ना इंसान। अब डेली व्लॉगिंग में जो डेली हो रहा है वही दिखाना है ना, ऐसे ही है। तो आज का व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करो यार, अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करो। वो लाल जो बटन है इस तरह का, उसे दबा दो। अब जैसे भी दबाना है वो आपका काम है, मैं आप पे छोड़ता हूं। उस पे हाथ मारो, हथौड़ा मारो, कुछ भी मारो, बस हो जाना चाहिए। और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।